अस्सलाम वालेकुम। मज़ारा रेसिपी के साथ मैं मिसेस खालिद। मैं आज आपको सिखाऊंगी गोश्त सेव करने का तरीका। बिना फ्रिज के आप किस तरीके से 6 महीने तक गोश्त जो है सेव कर सकते हैं। सबसे पहले बहुत बहुत आपको ईद मुबारक। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा। ये गोश्त जो है आप बग़ैर फ्रिज के आप जो है बनाकर 6 महीने तक कम से कम आप सेव कर सकते हैं। और चलते हैं फिर रेसिपी की तरफ। सबसे पहले आपने गोश्त लेना है, इस तरीके से इसके पीसेस बना लेने हैं। याद रखिएगा कि इसके अंदर जो है हमने ऑयल वगैरह जो है कुछ भी नहीं डालना, ऐसे ही गोश्त डालना है इस तरीके से। गोश्त डालने के बाद अब हम हल्दी डालनी है 1 चम्मच, और ये 1 चम्मच नमक डालना है। और इसके बाद आपने ये भून लेना है। और याद रखिएगा कि ये सिर्फ नमक और हल्दी डालनी है, इसके अलावा जो है आपने कोई चीज़ इसके अंदर यूज़ नहीं करनी है। और फिर जो है इस तरीके से ये अच्छे तरीके से हमें भूनना होगा जब तक जो है इसका पानी खुश्क नहीं हो जाता या गोश्त खुश्क नहीं हो जाता। उस वक्त तक हम लोग इसको भूनेंगे। ये इसी तरीके से आपने ये भूनना है, पूरा खुश्क कर लेना है। और ये आप चाहें तो 20 किलो गोश्त हो या 25 किलो गोश्त हो, वो भी आप बना के इसी तरीके से सेव कर सकते हैं। ये जो हमारा तरीका है, ये जब हम लोग गांव में रहते थे तो जब हमारे यहाँ फ्रिज नहीं थे तो हम लोग ऐसे ही गोश्त ये जो है 6-6 महीने 8-8 महीने जो है बनाकर सेव करके रख देते थे। और ये गोश्त जो है वो ख़राब नहीं होता था। ये देखें, ये पूरा जो है गोश्त खुश्क हो चुका है। आप भी इस तरीके से जो है ये पूरा जो है गोश्त खुश्क कर लेना, पानी इसमें बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। अब हम इसको रखेंगे तकरीबन जो है 10 से 15 मिनट ठंडा होने के लिए। आपने सितार ले लेनी है और ये बिल्कुल साफ़ होनी चाहिए। और उसके बाद ये देखें गोश्त ठंडा हो गया। इस तरीके से आपने इसके साथ ऐसे जो है इस गैप से ये देखें ये सारा लगा लेना है। ये देखें अब ये पूरा लगा लिया है। आप इस तरीके से जो है आप ये बांध के तो आप जो ऊपर जो है कहीं पे भी आप जो है इस तरीके से लटका दें। और ये गोश्त जो है तकरीबन जो है 5 महीने या 6 महीने तक ये ऐसे ही सेफ रहेगा। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा।